इन आवर प्रीवियस वीडियो हमने बात किया था सफलता के 5 पिलरों के बारे में, जिसमें से सबसे पहला पिलर मैंने बताया था हेल्थ के बारे में। तो आज हम बात करेंगे कि हेल्थ को कैसे मेंटेन रखें। तो इससे पहले कि मैं कुछ बताऊं, मैं एक उदाहरण से आपको समझाना चाहता हूं। सपोज कीजिए ये गिलास है, अगर ये भरा हुआ है मैं और इसमें पानी डालूंगा तो क्या इसमें पानी जाएगा? ये सारा पानी बाहर निकल जाएगा। इसका रीज़न ये है कि ये गिलास फुल है, इसी वजह से पानी जो है बाहर गिरेगा, अंदर नहीं जाएगा। सेम हमारे माइंड की भी ऐसी कंडीशनिंग हुई होती है, जो हमारे बिलीव सिस्टम है उनसे। तो जिंदगी में कुछ भी सीखने के लिए हम लोगों को माइंड को खाली रखना बहुत जरूरी है, नहीं तो इसी गिलास की तरह जो हमारा सारा सीखा हुआ वो ओवरफ्लो होकर बाहर गिरता रहेगा। तो हम बात कर रहे थे हेल्थ की। तो हेल्थ को मेंटेन रखने के लिए जो सबसे पहली जरूरत होती है वो समझने की ये है कि हमारी बॉडी में 3 टाइप्स ऑफ दोष होते हैं, जो मैंने यहाँ पे लिखे हुए हैं। नंबर 1 दोष होता है बात, नंबर 2 पित्त और नंबर 3 कफ। अगर हमारा बात बिगड़ता है तो हम लोगों को 80 टाइप्स ऑफ जो बीमारियां वो लगती है, और अगर हमारा पित्त बिगड़ता है तो 46 to 50 टाइप ऑफ बीमारियां जो है हम लोगों को लगती हैं, और अगर हमारा कफ बिगड़ता है तो वो 28 टाइप ऑफ बीमारियां हम लोगों को पकड़ती हैं। अगर ये तीनों बिगड़ते हैं तो हम लोगों को 148 टाइप ऑफ बीमारियां पकड़ती हैं। तो अब बात, पित्त और कफ, इन सबको बैलेंस बनाए रखने के लिए जो आयुर्वेद ने प्रिंसिपल बताए हैं वो 700 के आसपास प्रिंसिपल्स हैं, लेकिन उनमें से जो मेजर 4 टाइप्स ऑफ प्रिंसिपल्स हैं, तो आई विल टेल अबाउट दोज 4 टाइप ऑफ प्रिंसिपल्स। जिसमें से नंबर 1 प्रिंसिपल ये है कि खाना खाने के 45 to 1 घंटे तक हम लोगों को पानी बिल्कुल भी नहीं पीना चाहिए। अभी नहीं पीना चाहिए, आप पूछोगे यार ये क्या बोल दिया आपने, पानी पीना चाहिए, हम तो गट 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 करके पानी पीते हैं। तो इसका साइंटिफिकली रीज़न ये है, जो मैं आसान भाषा में बताना चाहूँगा आपको, कि जैसे हम खाना खाते हैं तो हमारे पेट में, जो हमारी बेली नाभि के पास लेफ्ट साइड में एक जठर जिसको जठर बोलते हैं, हिंदी में और संस्कृत में जठर बोलते हैं, और इंग्लिश में एपिगैस्ट्रिम बोलते हैं। तो जैसे हम खाना खाते हैं वो सारा खाना इकट्ठा होकर के जठर में जाता है, जठर में पहुंचता है। तो जठर में जाके क्या क्रिया होती है, वहाँ पे जाकर के जो सारा खाना वहाँ पहुंचता है, वहाँ इकट्ठा होके वो जठर में अग्नि जलना शुरू होती है, जिसको हम जठर अग्नि बोलते हैं। जठर अग्नि आप लोगों ने सुना होगा काफी बार। तो अभी वो जठर अग्नि जलना शुरू हो गया, जैसे हमने फर्स्ट बाइट मुंह में लिया तो वो जठर अग्नि जलना शुरू हो जाता है, और वो खाना खाने के 45 मिनट तक चलता रहता है। इन द सेंस कि ये अग्नि जलने का जो प्रोसेस है वो खाना खाने की पहली बाइट से लेके 45 मिनट तक वो जठर अग्नि जलता रहता है। अभी वो जैसे हम लोग पानी पिएंगे, कुछ लोग तो बहुत ठंडा पानी पीते हैं, तो जैसे ही हम पानी पिएंगे तो वो जठर अग्नि जो है वो जलना बंद हो जाएगा। जैसे वो बंद होगा तो आप इमेजिन कर सकते हो कि फिर खाना कभी पचेगा नहीं, इन द सेंस कि डाइजेस्ट नहीं होगा, वो खाना हमेशा वो सड़ जाएगा। इन द सेंस कि वो जब डाइजेस्ट नहीं होगा तो वो सड़ जाएगा। तो सड़ने से जो हमारे 100 टाइप्स ऑफ जो जहर जिसको बोल सकते हैं, पॉइजन टाइप, वो बन जाता है हमारी बॉडी में, जिसकी वजह से लाखों लोगों का कहना होता है कि हमारे पेट फूलता है, गैस बनती है, जहाँ हमारे जलन होता है चेस्ट के आसपास। तो ये सब रीज़न होते हैं कि जो लोग खाना खाने के तुरंत बाद पानी पी लेते हैं, उन लोगों को ये खाना डाइजेस्ट नहीं होता प्रॉपर तरीके से। तो जो सिंपल भाषा में यही है कि खाना खाने के 45 to 1 घंटे के तक पानी मत पीजिएगा। तो ये तो हो गया फर्स्ट प्रिंसिपल। नंबर 2 प्रिंसिपल जो है वो ये है कि पानी को हमेशा सिप सिप करके पीना चाहिए। अभी सिप सिप करके पीना चाहिए, इसका क्या कारण है? इसका कारण ये है
कि जो हमारे माउथ में सलाइवा बनता है, इन द सेंस कि जो लार जिसको बोलते हैं, वो लार को 18 टाइप्स ऑफ जो पॉजिटिव उसके गुण होते हैं वो लार में, और जो हमारी मिट्टी है जिसको हम धरती मिट्टी बोलते हैं, ये मिट्टी का और ये लार के 80 टाइप्स ऑफ गुण होते हैं इसमें। तो वो लार का हमारी बॉडीज में जाना बहुत जरूरी होता है। इसी वजह से सिप सिप करके पानी पीना चाहिए। नंबर 2, नंबर 3 प्रिंसिपल जिसको मैं बताना चाहूंगा वो है कि हमें कभी भी ठंडा पानी इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। कुछ लोग तो बर्फ डाल के पीते हैं, फ्रिज का पीते हैं, तो ये सब चीजें नहीं, क्यों नहीं करना चाहिए? इसका रीजन ये है कि हमारी बॉडी का जो टेम्परेचर होता है वो 32 डिग्री होता है। अगर हम लोग बिल्कुल चिल्ड वाटर पियेंगे तो बॉडी को सबसे पहले तो वो 32 डिग्री में लाना पड़ेगा वो पानी को गर्म कर करके, तो ये लीवर पे बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है। तो ये तीसरा रीज़न था। जो 4th रीज़न है वो मॉर्निंग में अगर पॉसिबल हो तो जैसे हम लोग उठते हैं सुबह तो हम लोगों को 2 से 3 गिलास मिनिमम पानी पीना चाहिए। उसका रीज़न ये है कि जो बड़ी आंत है वो जाके सारा पानी मतलब वो बड़ी आंत को साफ करता है, तो जिस वजह से हम लोगों का जो क्या बोलते हैं, जिसको बोलते हैं कि पेट बहुत अच्छे से साफ हो जाता है। और जिस बंदे का पेट बहुत अच्छे से साफ हो जाता है सुबह, उसको कभी भी कोई बीमारी पकड़ती नहीं है। तो ये 4 नियम मेन नियम थे जो मैं बताना चाहता था आज आप लोगों को हेल्थ के बारे में। अगर ये 4 नियम को आप अपनी ज़िंदगी में अपनाती हो तो काफ़ी हद तक जो आपको 3 दोष है, वात, पित्त और कफ, इसमें काफ़ी मेंटेन रखने में काफ़ी सफलता मिलती है। तो आज हमने जाना कि हेल्थ को कैसे मेंटेन रखते हैं। अगली वीडियो में हम बात करेंगे कि 6 मॉर्निंग हैबिट ऑफ हाईली सक्सेसफुल पीपल, जिसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।